हेलो क्लास KG2 बच्चों, आप अपनी इंग्लिश की बुक द लिटिल स्कॉलर प्राइमर निकालिए। टेक आउट योर द लिटिल स्कॉलर प्राइमर निकाल लिया आपने। अब हम पेज ओपन करेंगे, पेज नंबर 10। पेज नंबर 10 चैप्टर 5 है। पेज नंबर 10 फोनिक्स साउंड ऑफ ओ। अभी तक आपने साउंड ऑफ ए, ई, आई पढ़ा था और अब पढ़ेंगे फोनिक साउंड ऑफ ओ। ए की साउंड बच्चों क्या थी? ए। और ई की साउंड ए, आई की साउंड ई और ओ की साउंड ओ। ओ की साउंड ओ। ठीक है, इसको हम इस तरह से बोलेंगे अ। जब बोलेंगे तो अ ऐसे निकलेगा। देखिए, पढ़िए इसको। चलिए अपनी फिंगर रखिए यहाँ पर। G O D, G O D, गॉड। ओ देखिए, और निकल रहा है ना ओ की साउंड। GOD गॉड। POT पॉट है ना। देखिए ये पॉट है, POT पॉट। ओ देखिए, ओ की साउंड ओ ऐसे करके निकल रही है। BOX बॉक्स, BOX बॉक्स। अब इधर नीचे आइए। DOG डॉग, DOG डॉग। HOT हॉट, हॉट मीन्स होता है गर्म। देखिए ये जो टी रखी हुई है गर्म है ना। HOT हॉट। LOG लॉग। देखिए ओ की साउंड में ओ ऐसे करके निकलेगा, LOG लॉग। नेक्स्ट क्या है? ROD रॉड। अपनी फिंगर यहाँ रखिए आप। ROD रॉड। COT कॉट। देखिए ओ की साउंड ओ करके निकल रही है। COT कॉट। MOP मॉप, MOP मॉप। अब देखिए नीचे आइए और यहाँ पर देखिए OD ऑड। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर? OD ऑड, OD ऑड। GOD गॉड, MOD मॉड, MOD मॉड। NOD नॉड, POD पॉड, ROD रॉड। SOD सॉड, SOD सॉड। ओके बच्चों, आप यहाँ तक पढ़िए। आगे के फिर हम लोग फिर किसी दिन पढ़ेंगे।